Hello everyone, this is Yuvraj Kochar and today we'll take up continuity equation in generalized orthogonal coordinates. Okay, so agar hum log continuity equation ko generalized orthogonal curvilinear coordinates mein samajh lete hain, then it will automatically cover the cylindrical coordinate system, spherical coordinate system aur cartesian mein to we have already discussed. This we have done. Now if we are able to understand this curvilinear coordinate system, then from that we can easily derive this and this. Okay, so this is very important in fact, because there will be questions based on spherical symmetry, cylindrical symmetry, and all those can be dealt with this generalized curvilinear coordinates continuity equation. Okay, so let us discuss this. First of all, let us see what is this curvilinear coordinates. Curvilinear coordinates. Okay, let us take a point P in space. Okay, let us take that this point P has Cartesian coordinates x comma y comma z. If we could find the such surfaces, let us say u1 equals to c1 is a surface, u2 equals to c2 is a surface. When I say u1 equals to c1, uska matlab ye hua ki, let us say they say x square plus y square plus z square equals to c1. So ye jo part hai, isko humne u1 bol diya. So u1 equals to c1. Theek hai? Aise u2 equals to c2 and let us say u3 equals to c3. These are the three surfaces. ठीक है, if we could associate this these three functions, these three surfaces with this point P, ठीक है, अगर हम ऐसा कुछ relation establish कर दें कि जो x coordinate है, this depend on u1, u2 and u3. Similarly, y coordinates also is a function of u1, u2, u3, and z coordinate is also a function of u1, u2, u3. ठीक है, if we are able to associate the, these three surfaces with the coordinates of P this way, then we say that जो ये triad है u1, u2, u3, they are known as curvilinear coordinates. Okay, curvilinear coordinates. यहाँ पे ये जरूरी है कि ये जो u1 है, this must be a single valued function. Single valued function, first thing. Second thing, it should be differentiable. In fact, continuously differentiable भी होना चाहिए. ठीक है, so basically this that will make this relationship invertible. अगर ये invertible हो गया, इसका मतलब ये है कि हम u1 है, इसको भी as a function of x, y and z लिख सकते हैं. ठीक है, so basically this is nothing but what we can say कि ये coordinates से coordinates में transform कर रहे हैं हम. So this is a transformation relation between two set of coordinates, ऐसा भी बोल सकते हैं. ठीक है, सो कर्विलिनियर, अगर सिंपल वर्ड्स में समझें तो कर्विलिनियर सिस्टम का मतलब है कि कोई भी स्पेस में अगर हम एक पॉइंट लेते हैं पी, लेट अस से उसके कार्टेशियन कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड है, इफ वी आर एबल टू फाइंड थ्री सच सरफेसेस जिनको कि हम इस कोऑर्डिनेट से एसोसिएट कर सकते हैं. ठीक है, इन दिस वे देन वी से कि ये जो ट्रायड है, इसको अगर हम कोऑर्डिनेट फॉर्म में लिख दें u1 कॉमा u2 कॉमा u3, then these are known as curvilinear coordinates. ठीक है, अब हमारे पास जो हमारे लिए यूजफुल है वो curvilinear coordinates में भी ओनली orthogonal curvilinear coordinates are important for our purpose. ठीक है, so if these three surfaces जो हमने लिया u1 equals to c1, u2 equals to c2, u3 equals to c3, if these three are orthogonal to each other, there we say that the triad u1 comma u2 comma u3, this curvilinear coordinates is orthogonal. So this is orthogonal curvilinear coordinates, because the relations or the condition we have put here is that these three surfaces are orthogonal to each other. अच्छा, कोई भी surface होता है तो उसका जो normal होता है, let us say ये surface है हमारे पास u1 equals to c1, तो इसका जो नॉर्मल वेक्टर होता है वो ग्रेडियंट u1 होता है. ये तो हमने जब बाउंड्री सरफेसेस
डिस्कस किए तब भी देखा था कि उसकी जो बाउंड्री सरफेस की इक्वेशन अगर एफ एक्स वाई जेड टी का फंक्शन इक्वल्स टू जीरो है तो उसका जो ग्रेडियंट होगी, ग्रेडियंट ऑफ एफ, वो उसका नॉर्मल वेक्टर देगी। ठीक है, तो सिमिलरली यहाँ पे भी जो यू वन इक्वल्स टू सी वन है तो ग्रेडियंट ऑफ यू वन विल गिव द नॉर्मल ऑफ दिस। तो अगर ये तीनों ऑर्थोगोनल है, इसका मतलब ये हुआ कि जो ग्रेडियंट ऑफ यू वन है एंड ग्रेडियंट ऑफ यू टू है एंड ग्रेडियंट ऑफ यू थ्री है, दीज थ्री ऑल थ्री विल बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर, दैट्स व्हाई दे आर ऑर्थोगोनल। ठीक है, मीनिंग इनका डॉट प्रोडक्ट जो होगा टू एट ए टाइम विल बी जीरो। आई होप ये समझ में आता है। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। सो बेसिकली व्हाट वी हैव डिस्कस्ड, इफ अ पॉइंट पी से एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड कैन बी रिप्रेजेंटेड एज फंक्शन ऑफ यू वन यू टू एंड यू थ्री एज अंडर, ओके, अगर वी आर एबल टू शो मेक ए रिलेशनशिप बिटवीन एक्स एंड यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री, सिमिलरली वाई वाई इज अ फंक्शन ऑफ यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री एंड जेड इज अ फंक्शन ऑफ यू वन कोमा यू कोमा यू थ्री, वेयर u1 equals to c1, u2 equals to c2 and u3 equals to c3 are the surfaces। ठीक है, इनको बोलते हैं कोऑर्डिनेट सरफेस, कोऑर्डिनेट सरफेस। ठीक है, ठीक है, एंड दीज रिलेशनशिप्स, इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, दीज रिलेशनशिप्स आर 1-1 एंड ऑनटो। ठीक है, एंड ऑनटो, या ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो है जेकोबियन जो कॉन्सेप्ट होता है, जेकोबियन में क्या होता है, अगर एक्स वाई जेड जेकोबियन ऑफ एक्स वाई जेड विद रिस्पेक्ट टू यू वन यू टू यू थ्री इज नॉट जीरो, इसका मतलब ये होगा कि ये इनवर्टिबल हो जाएगा। अगर ये जीरो है इसका मतलब तो फिर ये इनवर्टिबल नहीं होगा, बिकॉज फिर इनमें एक लीनियर, इसका मतलब ये हो जाएगा कि दे आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर। ठीक है, तो यहाँ पे बट यू वन यू टू यू थ्री तीनों इंडिपेंडेंट है, सो इफ दिस इज नॉट, दिस जैकोबियन इज नॉट जीरो, देन ये जो है इन्वर्टिबल हो जाएगा ट्रांसफॉर्मेशन। तो देन देन जो यू है दैट कैन, यू वन है दैट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज फंक्शन ऑफ एक्स कोमा वाई कोमा जेड, सिमिलरली यू टू कैन बी रिप्रेजेंटेड एज फंक्शन ऑफ एक्स कोमा वाई कोमा जेड, यू थ्री इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ एक्स कोमा वाई कोमा जेड। ओके, आइए भी समझ में आता है। ठीक है, अब देखो, अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, हमने क्या किया कि बेसिकली जैसे हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसी टाइप हमने क्या किया कि ये मान लो कोई पॉइंट पी है एक्स कोमा वाई कोमा जेड। ठीक है, तो इसको हमने ऐसे यू वन यू टू एंड यू थ्री तीन सर्फेसेस के साथ एसोसिएट कर दिया। ठीक है, एंड दिस यू वन यू टू एंड यू थ्री सो ये दे आर नोन एज कोऑर्डिनेट, कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट, और क्योंकि ऑर्थोगोनलिटी की कंडीशन में हमने लगा दी तो दीज आर द ऑर्थोगोनल कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट्स। ठीक है, तो अब देखो अगर, हाँ ये हो गया, अब देखो इसमें व्हाट वी कैन से, अगर कोई भी यहाँ पे हमने पॉइंट लिया, लेट अस से आर वेक्टर लिया, सो आर वेक्टर इज नथिंग बट एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड के, क्योंकि एक्स वाई जेड आर डिपेंडेंट ऑन यू वन यू टू एंड यू थ्री जैसे कि हमने बोला है, सो बेसिकली दिस आर वेक्टर विल आल्सो डिपेंड ऑन यू वन यू टू एंड यू थ्री, और वी कैन से बाय द कॉन्सेप्ट ऑफ टोटल डेरिवेटिव, ये हमने ये तो बहुत बार किया है, इसको वी कैन राइट डी आर इज नथिंग बट डेल आर डेल यू वन डी यू वन प्लस डेल आर डेल यू टू डी यू टू प्लस डेल आर डेल यू थ्री डी यू थ्री, ऐसा लिख सकते हैं इसको। ठीक है, ये तो समझ में आता है। अच्छा, अब देखो क्योंकि ये जो है, अच्छा इसको एक इस टाइप भी समझ सकते हैं कि जब ये तीन सरफेस है, ये तीनों सरफेस, लेट अस से दिस इज द वन सरफेस, दिस इज द अनदर सरफेस, ठीक है, एंड दिस इज द थर्ड सरफेस, तो अगर ये यू मीन्स यू टू एंड ये यू थ्री है मान लो दिस,
और वी कैन से कि ये जो सरफेस है मान लो ये यू टू है एंड ये यू थ्री है एंड मान लो ये यू वन है. तो जब ये सरफेस यू टू एंड यू थ्री मीट करेंगे तो ये इनकी लाइन ऑफ इंटरसेक्शन होगी. ऑब्वियसली देट विल बी परपेंडिकुलर टू बोथ दीज सरफेसेस. ये तो वी नो कि अगर जब भी कोई दो प्लेन है मान लो दिस इज द सरफेस मीन्स प्लेन दिस इज वन प्लेन एंड दिस इज द अनदर प्लेन. तो इनकी जो कॉमन इंटरसेक्शन की लाइन है लाइन ऑफ कॉमन इंटरसेक्शन इट विल बी परपेंडिकुलर टू द नॉर्मल ऑफ दिस एज वेल एज नॉर्मल ऑफ दिस. मान लो इसका एन टू वैक्टर है इसका एन वन वैक्टर नॉर्मल. तो अगर ये इसकी डायरेक्शन ये जो लाइन है इसकी टी वैक्टर है सो देन टी वैक्टर इज गिवन बाई एन वन क्रॉस एन टू. मीन्स कोई भी दो प्लेन जब कट कर रहे हैं आपस में तो उनकी जो कॉमन लाइन है द कॉमन लाइन उसकी जो डायरेक्शन होगी वो दोनों के नॉर्मल पे परपेंडिकुलर होगी. सिंपल सी बात है बिकॉज जो लाइन है ये इस प्लेन पे भी लाई करेगी और इस पे भी लाई करेगी और कोई भी लाइन इस प्लेन पे लाई कर रही है तो ऑब्वियसली वो उसके नॉर्मल के तो परपेंडिकुलर होगी. सिमिलरली इसके भी होगी. इसका मतलब ये जो लाइन है ये इसके प्लेन के परपेंडिकुलर इसके नॉर्मल के परपेंडिकुलर भी होगी और इसके नॉर्मल के परपेंडिकुलर होगी. कोई भी वेक्टर जो कि ए के भी परपेंडिकुलर है और बी के भी परपेंडिकुलर उसकी डायरेक्शन इज नथिंग बट ए क्रॉस बी. ओके सो अ वेक्टर व्हिच इज परपेंडिकुलर टू गिवन टू वेक्टर्स देन इट्स डायरेक्शन इज गिवन बाय ए क्रॉस बी. सिमिलरली हियर वी कैन से कि जो डायरेक्शन ऑफ दिस टी वेक्टर इज नथिंग बट एन वन क्रॉस एन टू. तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई होता है बिकॉज हियर व्हाट वी आर सेइंग दैट दिस इज यू टू प्लेन एंड दिस इज यू थ्री प्लेन एंड दिस इज द कॉमन इंटरसेक्शन ऑफ दिस टू प्लेन. सो दिस इज लाइन ऑफ इंटरसेक्शन. सो इसकी डायरेक्शन जो होगी परपेंडिकुलर टू यू टू एंड यू थ्री होगी दैट इज यू वन होगी. ठीक है बिकॉज यू टू यू थ्री एंड यू वन आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर. सो यू टू क्रॉस यू थ्री मीन्स नॉर्मल ऑफ यू टू क्रॉस नॉर्मल ऑफ यू थ्री विल गिव द नॉर्मल ऑफ यू वन. और वी कैन से ऐसा भी हम सोच सकते हैं कि ये जो दोनों है अगर मान लो इसको इसको एक कर्व बोल दिया जाए यू वन कर्व. ठीक है हमारे पास जो U2 सरफेस था और U3 सरफेस था उनके जो इंटरसेक्शन से जो लाइन मिल रही है हमें उसको U1 लेट अस से दैट U1 कर्व. ठीक है तो अगर ये U1 कर्व है ये U3 कर्व है एंड ये U2 कर्व है. ठीक है तो इस पे जो टेंजेंट होगी इसकी डायरेक्शन विल बी नॉर्मल टू दिस बोथ टू. ठीक है तो अगर मान लो इस पे r वेक्टर हम ले रहे हैं तो इसकी जो टेंजेंट होगी दैट इज नथिंग बट डेल r ओवर डेल u1 ऐसा हम बोल सकते हैं क्योंकि ये हमने देखा था कि जो टेंजेंट होती है किसी भी कर्व पे जो टेंजेंट होती है दैट इज नथिंग बट dr ओवर d थीटा. वी कैन से अगर मान लो ये r इज ए फंक्शन ऑफ थीटा तो इसको हम dr ओवर d थीटा बोल सकते हैं. मींस कोई भी पैरामीटर ले सकते हैं अभी थीटा. जब वी से कि टेन और यूनिट वेक्टर क्या होगा डायरेक्शन में तब हम बोलते हैं कि डी आर ओवर डी थीटा डिवाइड बाय मॉडुलस ऑफ डी आर ओवर डी थीटा. और डायरेक्टली वी कैन से दैट डी आर ओवर डी एस वेयर एस इज नथिंग बट द आर्क लेंथ ऑफ दैट कर्व. ठीक है तो अगर विद रिस्पेक्ट टू दैट वी डिफरेंशिएट आर देन वी डायरेक्टली गेट द यूनिट वेक्टर. अब यहाँ पे जो यू वन है दिस इज वी कैन ट्रीट इज एज ए पैरामीटर. तो बेसिकली इस डायरेक्शन में जो टेंजेंट होगी वो क्या होगी डेल आर ओवर डेल यू वन. ऐसे इधर भी हम बोल सकते हैं कि इस डायरेक्शन में जो टेंजेंट होगी दैट इज नथिंग बट डेल आर ओवर डेल यू टू दिस इज डेल आर ओवर डेल यू थ्री. आई होप ये समझ में आता है. ठीक है कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है. इसका मतलब ये क्या हो गया अगर मान लो इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर मान लो ई वन है ई वन के इसमें मान लो यू टू ई टू के है इधर ई थ्री के है. तो अगर बात करें हम लोग तो यू डेल आर और डेल यू वन और जो ई वन के है दोनों की डायरेक्शन सेम है. इसका मतलब अगर इसको इसके मॉडुलस से हम डिवाइड कर दें देन वी विल गेट द ई वन के बिकॉज दिस इज एन यूनिट वेक्टर. आई होप समझ में आता है. ठीक है तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो डेल आर ओवर डेल यू वन है दैट इज नथिंग बट डेल आर डेल यू वन मॉडुलस ई वन के. सिमिलरली डेल आर ओवर डेल यू टू इज नथिंग बट मॉडुलस डेल आर डेल यू टू डेल यू टू ई टू कैप एंड डेल आर वेक्टर डेल यू थ्री इज नथिंग बट मॉडुलस ऑफ डेल आर डेल यू थ्री ई थ्री कैप बिकॉज ई थ्री कैप इस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर है. आई होप समझ में आता है. अब लेट अस डिनोट दिस डेल आर ओवर डेल यू वन मॉडुलस बाय एच वन. ये हम डिनोट कर रहे हैं ओके से ओके ऐसे ही डेल आर ओवर डेल यू टू मॉडुलस इज नथिंग बट लेट अस से एच टू.
डेल आर और डेल यू थ्री मॉडुलस, लेट अस से दिस इज एच थ्री, तो ये क्या हो जाएगा देखो. सो इसको वी कैन राइट एच वन ई वन के, ऐसे दिस इज एच टू ई टू के, सिर्फ हमने ये इसको एज्यूम किया है, ठीक है. दिस इज नोटेशन बेसिकली, दिस इज ई थ्री एच थ्री ई थ्री के, ठीक है. अब क्या करेंगे हम, ठीक है, दिस इज ऑलमोस्ट ओवर, ओके. ये हमारे पास डी आर है, दिस इज डी आर, ठीक है. तो हमारे पास डी आर क्या है, द डी आर वी हैव इज डी आर इज नथिंग बट डेल आर ओवर डेल यू वन डी यू वन प्लस डेल आर डेल यू टू डी यू टू प्लस डेल आर डेल यू थ्री डी यू थ्री. ये तो सिंपल टोटल डिफ्रेंसिएशन का कॉन्सेप्ट है. अब देखो जो डेल आर और डेल यू वन है ये क्या है, ये हमने यहाँ पे देखा. देखो डेल आर और डेल यू वन नथिंग बट एच वन ई वन के, तो इसकी वैल्यू लिख लेते हैं एच वन डी यू वन को ऐसे लिख देते हैं एच वन ई वन के, सो ई वन के इधर ले लेते हैं. ऐसे ये क्या आएगा एच टू डी यू टू ई टू ई टू के प्लस एच थ्री डी यू थ्री ई थ्री के, दिस इज द डी आर वेक्टर. आई होप ये समझ में आता है. अच्छा, और ये ई वन के ई टू के एंड ई थ्री के, दीज आर नथिंग बट द यूनिट नॉर्मल्स, सॉरी यूनिट वेक्टर्स इन द डायरेक्शन ऑफ यू वन कर्व, दिस इज इन द डायरेक्शन ऑफ यू टू कर्व एंड दिस इज इन द डायरेक्शन ऑफ यू थ्री कर्व. और वी कैन से दैट ई वन के ई टू के एंड ई थ्री के आर नथिंग बट थ्री यूनिट वेक्टर्स इन द डायरेक्शन ऑफ टेंजेंट टू द कर्व यू वन यू टू एंड यू थ्री. ओके, सो एंड फर्दर वी हैव एज्यूम्ड कि ये जो यू वन यू टू यू थ्री कर्व है दे आर ऑर्थोगोनल कर्विलिनियर कोऑर्डिनेट्स, ठीक है, और कर्विलिनियर कर्व्स. सो दैट मींस दैट दीज e1, e2 and e3 are orthogonal vectors. So basically if we multiply e1 dot e2, so this will be zero. It means these are nothing but like i cap, j cap and k cap. ठीक है, उस type है. So only that these are more general. ठीक है, तो बस ये हो गया. इसका मतलब अगर हम लोग यहाँ से modulus dr का square करें तो ये क्या आएगा, h1 du1 का स्क्वायर प्लस एच टू डी यू टू का स्क्वायर प्लस एच थ्री डी यू थ्री का स्क्वायर. ये समझ में आता है, बिकॉज ये क्या हो गया, जैसे ऐसा समझ लो सिंपल सी तरीके से, आर वेक्टर इज नथिंग बट एक्स आई वाई जे प्लस जेड के. जब यहाँ पे आर वेक्टर का हम स्क्वायर करेंगे, इसके मॉडुलस का स्क्वायर करेंगे, तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर. ऐसा हम इसलिए कर पा रहे हैं बिकॉज आई जेन जे एंड के आर orthogonal to each other. यहाँ पे भी e1, e2, e3 are unit vector and they are the orthogonal to each other. So that's why हम लोग इसको directly modulus of this का square plus modulus of this का square plus modulus of this का square. तो ये आ गया हमारे पास. अच्छा, further vector analysis case में बहुत concept use हो रहे हैं, ठीक है. Further we know that कि कोई भी curve है उसमें जो dr vector है यहाँ पे जो टेंजेंट लेंगे उसका अगर मॉडुलस लेंगे तो दैट विल बी इक्वल टू डी एस. और वी कैन से मतलब हाँ, बिकॉज दिस इज बिकॉज वी नो दैट जो टेंजेंट वेक्टर होता है मींस यूनिट वेक्टर इन द डायरेक्शन ऑफ टेंजेंट ऑफ एनी कर्व इज नथिंग बट डी आर ओवर डी एस. और इसका दोनों तरफ से मॉडुलस ले लें, डी आर ओवर डी एस इक्वल टू वन आ जाएगा, बिकॉज टी का मॉडुलस तो वन हो गया और डी आर का मॉडुलस इज नथिंग बट डी एस. और ds क्या होती है, ds इज नथिंग बट द आर्क लेंथ, ठीक है. तो ये इसको वी कैन राइट ds का स्क्वायर, और वी कैन से दैट ds इज नथिंग बट रूट ऑफ h1 du1 का स्क्वायर प्लस h2 du2 का स्क्वायर प्लस h3 du3 का स्क्वायर. और यहां पे भी छोड़ सकते हैं, ठीक है. सो दिस दिस फॉर्मूला इज फॉर द आर्क लेंथ, दिस फॉर्मूला इज फॉर द आर्क लेंथ. ये इंपॉर्टेंट है, इसी का यूज होना है हमारे पास. देखो इसी के कंपैरिजन से विल स्टडी वेरियस सिस्टम्स, ठीक है. तो यहां से क्या हो गया, जैसे अगर मान लो कार्टेशियन की कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स की बात करें, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स की, तो उसमें क्या हो जाता है, डी एस स्क्वायर इज नथिंग बट डी एक्स स्क्वायर प्लस डी वाई स्क्वायर प्लस डी जेड स्क्वायर. ये होता है, ये इसलिए होगा बिकॉज डी एस इज नथिंग बट मॉडुलस ऑफ डी आर. और डी आर क्या होता है, डी एक्स आई के प्लस डी वाई जे के प्लस डी जेड के के, ठीक है. अगर इसका मॉडुलस लेंगे तो ये आ जाएगा. सो बेसिकली दिस इज द फॉर्मूला फॉर द आर्क लेंथ इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स. ओके, सो आर्क लेंथ
इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, ठीक है। और ये क्या है, दिस इज आर्क लेंथ इन, आर्क लेंथ इन कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट्स, ऑर्थोगोनल कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट्स, ऑर्थोगोनल कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट्स। आई होप यहां तक क्लियर है, ठीक है। अगर यहां तक क्लियर है तो अब ज्यादा इश्यू नहीं है, ठीक है। अब देखो, अब हमारा मकसद क्या था, आई होप ये समझ में आता है कि कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, ठीक है। अगर ये समझ में आ गया तो नाउ वी कैन प्रोसीड टू कंटिन्यूटी इक्वेशन इन कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट्स, ठीक है। ओके, लेट अस से दिस इज यू वन, दिस इज यू टू एंड दिस इज यू थ्री। ओके, दिस यू वन यू टू यू थ्री, सो हमने अभी डिस्कस किया है कि दिस इज नथिंग बट कर्विलीनियर कर्व्स, ठीक है। इनकी डायरेक्शन में जो टेंजेंट है वो हमने ई वन के भी, ई टू के भी, थ्री के माना है, ठीक है। फर्दर वी डिराइव्ड की जो डी एस स्क्वायर होता है कर्विलीनियर सिस्टम में, जो आर्क लेंथ होती है, दैट इज नथिंग बट एच वन डी यू वन का स्क्वायर प्लस एच टू डी यू टू का स्क्वायर प्लस एच थ्री डी यू थ्री का स्क्वायर, ठीक है। इसका मतलब जो डी यू वन की डायरेक्शन में, यू वन की डायरेक्शन में जो ये लेंथ है, दिस इज नथिंग बट एच वन डी यू वन जो आर्क लेंथ है, ऐसे ही ये जो एच टू डी यू टू एंड दिस इज एच थ्री डी यू थ्री, दीज आर द आर्क लेंथ। अच्छा, फर्दर सी यहाँ पे, अगर लेट अस एज्यूम की बेसिकली जो भी फ्लो होगा या जो क्यू वेक्टर होगा उस, वो क्यू क्यू वन दिस इज ई वन केप, दिस इज ई टू केप, दीज आर द यूनिट वेक्टर इन द डायरेक्शन ऑफ यू वन कर्व्स टेंजेंट, यू टू कर्व्स टेंजेंट एंड यू थ्री कर्व्स टेंजेंट, ये हमने डिस्कस किया। सो क्यू वेक्टर कैन बी रिटन एज क्यू वन ई वन केप प्लस क्यू टू ई टू ई टू केप क्यू थ्री ई थ्री केप, ठीक है। ऐसे हम लिख सकते हैं इसको। सो बेसिकली अगर इसमें आप कंटिन्यूटी और मास कंजर्वेशन की बात करें, कंटिन्यूटी इक्वेशन और मास कंजर्वेशन की बात करें, कंजर्वेशन, तो क्या होगा, लेट अस कॉल दिस इज फेस वन एंड दिस इज फेस टू, है ना। सो एट फेस वन जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, फ्लक्स क्या होता है, रो, यहाँ पे जो भी डेंसिटी है रो इंटू वेलोसिटी, लेट अस से कि ये क्यू वन वेलोसिटी होगी, बेसिकली ई वन के डायरेक्शन में क्यू वन है, सो रो क्यू वन इंटू एरिया, इस फेस का जो एरिया है वो क्या होगा, दिस लेंथ इंटू दिस लेंथ, बेसिकली एच टू डी यू टू इंटू एच थ्री डी यू थ्री। ओके, सो दिस इज द इनफ्लो थ्रू फेस वन, और वी कैन से इनफ्लो एट फेस वन। अब देखो आउटफ्लो एट फेस टू क्या होगा, एट फेस टू। ओके, लेट अस कॉल दिस, दिस इज सम फंक्शन ऑफ यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री। ओके, बेसिकली दिस विल बी फंक्शन ऑफ यू वन यू टू एंड यू थ्री, बिकॉज दीज थ्री आर द वेरिएबल्स हियर, दीज आर दीज ट्राइड आर नोन एज ऑर्थोगोनल कर्विलीनियर कोऑर्डिनेट्स इनफैक्ट। ओके, तो देखो इसमें अगर फेस टू की बात करें तो फेस टू पे क्या हो रहा है कि यू टू यू थ्री में तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मीन्स ये जो लेंथ है और ये जो लेंथ है इस पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, और जो फ्लो है हमारा बिकॉज हम क्यू वन डायरेक्शन कंसिडर करें वो ओनली यू वन की डायरेक्शन में हो रहा है। सो बेसिकली देखा जाए तो वेरिएबल यू वन चेंज हो रहा है, ठीक है। सो हम क्या बोल सकते हैं, इस डायरेक्टली हम बोल सकते हैं कि अगर फेस वन पे फ्लो एफ यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री है तो फेस टू पे जो आउट फ्लो होगा वो क्या होगा, एफ यू वन प्लस डी यू वन यू टू कोमा यू थ्री, बेसिकली यू वन में डी एक डेल्टा चेंज हम ले सकते हैं। अब इसमें टेलर्स थ्योरम अगर अप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एफ यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री प्लस डी यू वन डेल एफ डेल यू वन प्लस डी यू टू डेल एफ डेल यू टू प्लस डी यू थ्री डेल एफ डेल यू थ्री, ये होता है। पर क्योंकि यू टू एंड यू थ्री में कोई चेंज नहीं है, सो दिस दीज टू पार्ट्स इज जीरो, ठीक है। सो बेसिकली ये हमारे पास ये आ गया, दिस इज बाय टेलर्स थ्योरम, ठीक है, टेलर्स थ्योरम। आई होप ये समझ में आता है। अब देखो इसका मतलब जो मास जनरेशन है वो क्या हुआ, मास जनरेशन, ये जो स्मॉल एलिमेंट लिया डीवी हमने, इसमें मास जनरेशन यहां से इन इतना हुआ एफ यू वन यू टू और आउट हो गया ये जो है, इसका मतलब जो प्लस यहाँ पे बचा वो क्या आएगा, एफ यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री माइनस एफ ये जो पार्ट है यू वन कोमा यू टू कोमा यू थ्री प्लस डेल एफ डेल यू वन
डी यू वन, ठीक है, और इससे तो ये कैंसिल हो गया, बेसिकली हमारे पास आएगा माइनस डेल एफ डेल यू वन डी यू वन, ठीक है। सो आई होप समझ में आता है। अच्छा आप फर्दर देखो, एफ हमारे पास जो एफ यू वन यू टू क्या है, ये है, सो बेसिकली दिस इज नथिंग बट डेल और डेल यू वन ऑफ रो क्यू वन एच टू एच थ्री, ठीक है, और डी डी यू टू एंड डी यू थ्री दीज आर द स्मॉल चेंज, दे कैन बी ट्रीटेड इज कॉन्स्टेंट, सो डी यू टू डी यू थ्री को हम ले लेते हैं बाहर इंटू डी यू वन पहले से ही यहाँ पे, ठीक है। सो आई समझ में आता है। सो ये तो हमारे पास हो गया चेंज जो मास जनरेट हुआ इन यू वन डायरेक्शन, ठीक है, ई वन के एफ के में। ऐसे अगर यू टू की डायरेक्शन में बात करेंगे तो क्या होगा, मास जनरेशन ड्यू टू क्यू टू कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी, वो क्या हो जाएगा, देखो इसी से भी कह सकते हैं बाई सिमेट्री डेल और डेल यू टू रो क्यू टू, क्यू वन है तो एच टू एच थ्री है, तो क्यू टू होगा तो एच वन एच थ्री, और ये तो तीन सेम ही आना है डी यू वन डी यू टू टी थ्री, ऐसे ही मास जनरेशन ड्यू टू क्यू थ्री कॉम्पोनेंट क्या होगा, क्यू थ्री इसकी बात करें तो दिस इज माइनस डेल डेल यू थ्री रो क्यू थ्री एच वन एच टू डी यू वन डी यू टू डी यू थ्री। आई होप समझ में आता है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि एक पैरेलल पाइप ले लिया है, उसमें उसके ऑब्वियसली सिक्स फेसेज है, सो जैसे एक फेस से जो इन होगा इधर से आउट हो रहा होगा, ऐसे ही हम तीनों डायरेक्शन में ले रहे हैं, जो नेट पॉजिटिव हमारे पास है वो अमाउंट ये आ गई, तो ये तीनों ऐड हो जाएगी। सो नेट जनरेशन क्या हो गया, नेट जनरेशन जनरेशन ऑफ मास, नेट मास जनरेशन जो होगा दैट इज नथिंग बट माइनस डेल ओवर डेल यू वन रो क्यू वन एच टू एच थ्री माइनस डेल ओवर डेल यू टू रो क्यू टू एच वन एच थ्री माइनस डेल ओवर डेल यू थ्री रो एच वन एच टू क्यू थ्री, ठीक है, और दिस ओवरऑल मल्टीप्लाइड बाय दिस। नाउ अब देखो ये तो हमने ऐसे निकाल लिया, अब जो मास जनरेशन होगा वो क्या होगा, मास जनरेशन वो क्या होगा, मास क्या होगा रो डीवी, इसका भी रिस्पेक्ट टू जो, क्योंकि ये जो एलिमेंट है हमने ओवरऑल जो डीवी लिया है ये पैरेलल पाइप, ये खुद एक स्मॉल एलिमेंट है, ठीक है, तो रो डीवी का भी रिस्पेक्ट टू टाइम जो भी चेंज हो रहा होगा दैट इज द मास जनरेशन, ठीक है। और डीवी क्या है, इसमें डीवी मीन्स जो तीनों डायरेक्शन में इसके जो आर्क लेंथ है उनके मल्टीप्लाई कर देंगे, मीन्स एच वन डी यू वन एच टू डी यू टू एंड एच थ्री डी यू थ्री इज द वॉल्यूम ऑफ दिस पैरेलल पाइप, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास, दिस इज नथिंग बट डेल ओवर डेल टी रो एच वन डी यू वन एच टू डी यू टू एच थ्री डी यू थ्री, ठीक है। और देखो इसमें, अच्छा अच्छा इसको ऐसे थोड़ा ऐसा लिख सकते हैं डेल रो डेल टी इंटू डी वी, क्योंकि डी वी कैन बी ट्रीटेड एज ए कॉन्स्टेंट बिकॉज ये बहुत ही स्मॉल पार्ट हमने लिया है, डेल रो डेल टी एच वन एच टू एच थ्री इंटू डी यू वन डी यू टू डी यू थ्री, ठीक है। सो दिस इज द मास जनरेशन, ये भी मास जनरेशन है, सो ये दोनों इक्वल होना चाहिए, ओके। सो दिस एंड दिस शुड बी इक्वल, सो बाय द मास कंजर्वेशन कॉन्सेप्ट डेल रो डेल टी एच वन एच टू एच थ्री डी यू वन डी यू टू डी यू थ्री दिस शुड बी इक्वल टू डी यू वन डी यू टू डी यू थ्री, और ये जो अंदर पूरा जो भी है इसको लिख देते हैं माइनस डेल ओवर डेल यू वन रो क्यू वन एस टू एस थ्री, ओके, माइनस डेल ओवर डेल यू टू रो क्यू टू एच वन एच थ्री माइनस डेल ओवर डेल यू थ्री रो क्यू थ्री एच वन एच टू, ठीक है। अब देखो इससे तो ये कैंसिल हो गया, सो वी कैन राइट डेल रो ओवर डेल टी ओ प्लस, अगर उसको इधर प्लस ले लेंगे तो डेल ओवर डेल यू वन रो क्यू वन एच टू एच थ्री प्लस डेल ओवर डेल यू टू रो क्यू टू एच वन एच थ्री
plus del over del u3 rho q3 h1 h2, ठीक है। और यहाँ पे h1 h2 h3 भी है, सो इसको whole divided by h1 h2 h3 equals to zero ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज द, अच्छा इसको यहाँ पे भी रख सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। सो दिस इज द कंटिन्यूटी इक्वेशन, कंटिन्यूटी इक्वेशन इन ऑर्थोगोनल कर्वीलिनियर कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। आई होप समझ में आता है। अब देखो इससे हम सभी डिराइव कर सकते हैं किसी भी फॉर्म की जो कंटिन्यूटी इक्वेशन वो डिराइव कर सकते हैं। जैसे केस वन, अगर कार्टेशियन की बात करें, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स वो तो हमने पहले भी डिराइव कर ली। वैसे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में अगर कंटिन्यूटी इक्वेशन लिखा जाए तो इस इन सब में जो आर्क लेंथ है वो कॉन्सेप्ट यूज होगा हमारे पास, आर्क लेंथ, ठीक है। सो आर्क लेंथ क्या थी, आर्क लेंथ जो कर्वीलिनियर में आती है डी एस स्क्वायर इज इक्व टू एच वन डी यू वन का स्क्वायर प्लस एच टू डी यू टू का स्क्वायर प्लस एच थ्री डी यू थ्री का स्क्वायर। और जो कार्टेशियन है, कार्टेशियन में क्या होता है, डी एस स्क्वायर इज डी एक्स स्क्वायर प्लस डी वाई स्क्वायर प्लस डी जेड स्क्वायर। अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए तो एच वन इक्व टू एच टू इक्व टू एच थ्री इज वन एंड यू वन इज एक्स, यू टू इज वाई एंड यू थ्री इज जेड। अगर ये वैल्यू इसमें पुट कर दी जाए तो वी विल गेट डेल रो ओवर डेल टी प्लस डेल डेल यू वन मीन्स डेल एक्स रो क्यू वन, एस टू एस थ्री वन हो गया डेल ओवर डेल वाई रो क्यू टू प्लस डेल ओवर डेल जेड रो क्यू थ्री इक्वल्स टू जीरो। यही है, यही तो हमने डिराइव किया था। सो दिस इज द कंटिन्यूटी इक्वेशन इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, कंटिन्यूटी इक्वेशन इन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स, ठीक है। क्यू वन मीन्स यू वी एंड डब्ल्यू ऐसे भी लिख सकते हैं। सो आई होप समझ में आता। अब देखो ये तो हमने पहले भी कर ली थी वैसे। अब है हमारे पास स्फेरिकल या सिलेंड्रिकल दे लेते हैं पहले, दैट इज मोर इजी। सिलेंड्रिकल सिस्टम, सिलेंड्रिकल सिस्टम की बात करें तो वही कर्वीलिनियर में क्या होगा, देखो सिलेंड्रिकल सिस्टम में क्या होता है, दिस इज एक्स एंड दिस इज वाई एंड दिस इज जेड, ठीक है। तो यहां हम क्या करते हैं कि ये कोई पॉइंट ले लिया, दिस इज द एंगल थीटा, ठीक है। अगर यहाँ पे कोई पॉइंट लें जिसके की कोऑर्डिनेट आर थीटा जेड है, ठीक है, तो इसमें ये होता है कि ये जो लेंथ है ये आर ही होती है बेसिकली इसमें। सो एक्स इज गिवन बाय आर कोस थीटा, जैसा कि पोलर में होता है, वाई इज गिवन बाय आर साइन थीटा एंड जेड इज इनफैक्ट गिवन बाय जेड, ठीक है। तो बस ये हमारा सिलेंड्रिकल सिस्टम होता है। तो अगर इसमें आर्क लेंथ की बात करें तो डी एस स्क्वायर इसमें क्या होता है, दिस इज थीटा दिस इज आर, तो यहाँ जो इसमें स्मॉल चेंज है दैट इज डी आर, और ये जो डी थीटा चेंज है तो ये पार्ट आर डी थीटा होता है। सो दिस इज द एरिया डी आर इंटू आर डी थीटा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डी आर स्क्वायर प्लस आर डी थीटा स्क्वायर, ठीक है। इसको हटा देते हैं, ओके। सो दिस इज डी आर स्क्वायर प्लस आर डी थीटा स्क्वायर प्लस डी जेड स्क्वायर, ये होगा यहाँ पे भाई। इसमें जो एलिमेंट होंगे वो क्या आएंगे, डी आर आर डी थीटा एंड डी जेड, ठीक है। जैसा अभी डिस्कस किया कि अगर ये थीटा है, ये स्मॉल चेंज डी थीटा है, ये आर है तो ये आर डी थीटा होगा और ये डी आर है ही। सो दिस इज डी आर दिस इज आर डी थीटा और डी जेड तो हो गई। ये सब हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया चैप्टर में भी अच्छे से डिस्कस किया था, सब हमने मैकेनिक्स में किया था, ठीक है, कैसे एलिमेंट लेते हैं। सो ये डी एस हो गया। अब इसको कंपेयर कर दो जो कर्वीलिनियर सिस्टम है उसमें क्या है, एच वन डी यू वन का स्क्वायर प्लस एच टू डी यू टू का स्क्वायर प्लस एच थ्री डी यू थ्री का स्क्वायर। तो इसमें देखो एच वन तो हो गया वन, एच टू हो गया आर, एच थ्री हो गया वन, ठीक है, यू वन हो गया आर, यू टू हो गया, यू टू इज थीटा एंड यू थ्री इज जेड। बस इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं। सो कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या हो जाएगी, कंटिन्यूटी इक्वेशन इन सिलेंड्रिकल फॉर्म, डेल रो ओवर डेल टी प्लस
क्या होता है डेल ओवर डेल यू वन रो क्यू वन एच टू एच थ्री प्लस डेल ओवर डेल यू टू रो क्यू टू एच टू एच थ्री एच वन एच थ्री प्लस डेल ओवर डेल यू थ्री रो क्यू थ्री एच वन एच टू और इसका मल्टीप्लाइड बाई वन डिवाइड बाई एच वन एच टू एच थ्री जीरो ये होती है कर्वलिनियर सिस्टम में। बस इसकी वैल्यूज पुट कर दी जाए तो वैल्यू पुट करेंगे तो क्या आएगा डेल रो ओवर डेल टी प्लस डेल ओवर यू वन इज आर तो डेल आर रो क्यू वन ठीक है रो क्यू वन एच टू इंटू एस थ्री एच टू इंटू एस थ्री इज आर प्लस डेल ओवर डेल यू टू इज थीटा रो क्यू टू एच वन इंटू एस थ्री दिस इज एच वन एंड दिस इज एच थ्री तो ऐसे रहेगा प्लस डेल ओवर डेल यू थ्री दैट इज जेड रो क्यू थ्री एच वन एच टू अगेन और सॉरी ठीक है दिस इज डिवाइड बाई एच वन एच टू इंटू एच थ्री दैट इज आर सो दिस इज जीरो ये हो जाएगी इसकी कंटिन्यूटी इक्वेशन ठीक है। सो दिस इज इन सिलेंड्रिकल फॉर्म ऐसे ही स्फेरिकल फॉर्म में कर सकते हैं। स्फेरिकल सिस्टम में क्या होगा उसमें देखो ds क्या हो जाएगा ds स्क्वायर अच्छा क्योंकि इसमें क्या होगा dr स्क्वायर होगी ठीक है। अगर मान लो इस टाइप स्फेरिकल सिस्टम में क्या करते हैं ये मान लो x है दिस इज y दिस इज z अगर ये एंगल हम थीटा ले लेते हैं ये थीटा लेंगे तो यहां से क्या होगा एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे ठीक है। ये इसकी जो लेंथ होगी r sin phi होगी ये sin थीटा होगी ये अगर phi ले लेंगे ठीक है तो इस डायरेक्शन में देखो इस डायरेक्शन में तो क्या हो जाएगा ये अगर ये लेंथ r है तो दिस इज r d थीटा और ये r sin थीटा है सो r sin थीटा टू d phi ये एलिमेंट हो गया और dr की डायरेक्शन में तो r dr है ही ठीक है। सो दिस इज इन दिस डायरेक्शन दिस इज इन दिस डायरेक्शन और जो dr है ठीक है सो dr स्क्वायर r d थीटा स्क्वायर प्लस r sin थीटा t phi अच्छा phi ना लेके w लेंगे आप क्योंकि फाइव को हम वेलोसिटी पोटेंशियल से डिनोट करें तो डी डब्ल्यू का स्क्वायर। अब बस वही कंपेयर कर दो एच वन तो वन हो गया और यू वन जो है वो आर हो गया ऐसे एच टू आर हो गया यू टू थीटा हो गया एच थ्री जो है आर साइन थीटा हो गया ठीक है और जो यू थ्री है वो डब्ल्यू हो गया। बस इसकी वैल्यू पुट कर दो हमें स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में मिल जाएगी। So, ये क्या हो जाएगी डेल रो ओवर डेल टी प्लस इसमें देखो डेल ओवर डेल यू वन दैट इज आर रो क्यू वन एच टू एच थ्री दैट इज आर स्क्वायर साइन थीटा प्लस डेल ओवर डेल यू टू इज थीटा रो क्यू टू दिस इज एच वन एच थ्री दिस इज एच वन एंड दिस इज एच थ्री दैट इज आर साइन थीटा प्लस डेल ओवर डेल डब्ल्यू रो क्यू थ्री एच वन एच टू राइट सो एच वन एंड एच टू इज आर ये है दिस इज होल डिवाइड बाई एच वन एच टू एंड एच थ्री दैट इज आर स्क्वायर साइन थीटा दिस इज इक्वल टू जीरो। ये कंटिन्यूटी इक्वेशन हो गई इन द स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम ठीक है। तो आई होप ये समझ में आता है कि तीनों जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है ऑर्थोगोनल कार्टपीट कार्टेशियन सिलेंड्रिकल और स्फेरिकल तीनों में हम ये लिख सकते हैं कंटिन्यूटी इक्वेशन। सो इन तीनों में लिखने के लिए बस हमें ये पता होना चाहिए जो कर्वलिनियर सिस्टम में हमने डिस्कस की ठीक है। तो अब इनके डायरेक्ट एप्लीकेशन पे क्वेश्चन आते हैं डायरेक्ट मीन्स अगर हमें ये सब पता है इफ वी नो दिस ठीक है तो उसमें ऐसा बोल दिया जाएगा जैसे कि ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा कि जो मोशन हो रहा है द मोशन हैव सिलेंड्रिकल सिमेट्री का मतलब ये होता है कि जो उसका मोशन जो फ्लूड है उसका जो मोशन हो रहा है वो सिर्फ रेडियल डायरेक्शन में हो रहा है सिर्फ रेडियल डायरेक्शन में हो रहा है। इसका मतलब इसमें क्या होगा कि जो अलोंग जेड मीन्स क्यू जेड भी जीरो हो जाएगा क्यू जेड जीरो हो जाएगा क्यू थीटा अलोंग थीटा भी जीरो हो जाएगा ओनली क्यू आर रहेगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं प्रॉब्लम्स लूंगा इस पे बेस्ड ठीक है।
नेक्स्ट लेक्चर में विल टेक ओनली क्वेश्चंस.